हाय यारों, क्या हाल चाल। सब बढ़िया होंगे। आज मैं आया हूँ अपनी गाड़ी की सर्विस तो नहीं कह सकता, हाँ पूरा रिपेयर करवाना हुआ। A-Star है मेरे पास, 10 साल पुरानी हो चुकी है। 2010 में ली थी मैंने तो इसका काम था। इसका पूरा का पूरा स्टीयरिंग खुला हुआ है तो ये काम कर रहे हैं। इसका सारा स्टीयरिंग जो है वो चेंज होने वाला है। पूरा स्टीयरिंग खड़कता है, बहुत ज़्यादा साउंड करता है तो उसका काम होने वाला है। चिमटे जो नीचे के होते हैं, स्ट्रट्स होते हैं, आर्म्स होती हैं, वो भी चेंज होने वाली हैं। वो सब करवाने आया हूँ। छोटे छोटे क्लिप्स के साथ एक छोटी सी वीडियो डाल दूँगा तो आप लोग देख सकते हो किससे ये काम हुआ। बाकी मैं नया स्टीयरिंग नहीं डलवा रहा, पुराने स्टीयरिंग को ही रिपेयर करवा रहा हूँ। क्योंकि कहते कि मेरे जब ली थी तो 3 साल के अंदर ही स्टीयरिंग ख़राब हो गया था तो सब चेंज करवाया था, तो ज़्यादा लाइफ नहीं है। बट किसी ने 2-3 मैकेनिक से बात की, उन्होंने बोला स्टीयरिंग के पुश ज़्यादा बेटर है, इसके में तो नया स्टीयरिंग डलवाना, उसकी लाइफ ज़्यादा है। तो देखो आप बनवा ले यार वीडियो। ये भैया बना रहे हैं, काम कर रहे हैं गाड़ी का। ये पूरा स्टीयरिंग और चेसी नीचे उतरेगी पूरी की पूरी। लिंक रॉड तो ठीक पड़ी है बिल्कुल, खराब है लिंक रॉड। क्यों? बुश तो कटे नहीं इनके रोटे रूटे, बुश नहीं कटा, अंदर से प्ले पड़ गई। इसे अंदर से प्ले हो गया। नीचे ऐसी खोल है नीचे से। पूरा स्टीयरिंग बाहर आएगा। ये सिलेंसर खुल चुका। बाकी ओ 17 नहीं है यार, ये 17 का लग गया। 14 की गुट्टी भी मेरे पास। जो देख रहे हो आप नीचे पूरा नीचे उतरेगा। स्टीयरिंग को चेक करेंगे क्या क्या प्रॉब्लम है, फिर उस हिसाब से अंदर पार्ट डालेंगे सारे। ये पूरी चेसी उतर चुकी है, ये सिर्फ ट्रांसमिशन दिख रही है आपको। ये एक्सेल है, जैसे कि मोशन देता है, इंजन टू पावर डिलीवर करता है, इंजन से टायर में पावर डिलीवर करता है। ये ऑल्टरनेटर, ये बोर्ड की सील खोल रहा है। ये है छोटा सा स्टीयरिंग, बाकी तो चेसी है। ये खोल रहे हैं, फिर मैं मैकेनिज्म पूरा समझाता हूँ। इसका मुँह ऐसे करना था बस। बुश कहाँ है इसके? इसके अंदर है। ये रहे बुश जो चेंज होंगे, ये रबड़ की बुश इधर, ये चेंज होंगे। बाकी ये रैक, इसमें जो टीथ दिख रहे हैं ये रैक की टीथ है, और ये पिनियन है। ये घूमता है और इसको एक्सेलरेटिंग मोशन में ट्रांसफ़र करता है। जैसे साथ इस तरीके से काम करता है स्टीयरिंग। इसके अंदर ये जो असेंबली है, रैक असेंबली, इसके अंदर बुश होते हैं। वो बुश चेंज होंगे जिससे बिल्कुल रैटलिंग साउंड टोटल बंद हो जाएगी। बुश कटने के कारण ये रॉड और रैक असेंबली है, ये टच करती है और इस तरीके से वाइब्रेट करती है तो आवाज़ आती है, रेटलिंग साउंड आती है। तो यही इशू था मेरी गाड़ी के अंदर। तो ये इसको खोलेंगे और चेंज करेंगे। ये कुछ ये निकाल रहे, कुछ वो निकाल रहे।
ये रबड़ के हैं प्लास्टिक के होते हैं? प्लास्टिक इनमें खड़का क्यों आ गया? फिर पहले घिस गया है ना ये, ले पड़ गई ना उनमें। अकड़ गई, प्लास्टिक हार्ड हो गई होगी ना पूरी। ये प्लास्टिक हार्ड होने करके इनमें प्ले आ जाती है। इसे निकालेंगे तो मैं दिखाता हूँ। तो ये है मेन बुश इसका। इस तरीके की साइड बॉल, सेंटर में प्लास्टिक है, साइड पे ये रबर लगी हुई है। तो इस तरीके का ये खराब हो चुका है, यही मेन डलेगा। इसके करके जो रॉड है, रैक है, वो रैक असेंबली के अंदर रेटलिंग साउंड क्रिएट करता है जब गाड़ी थोड़े कच्चे रास्ते में चलती है। तो पैकिंग चालू है। जब काम होएगा तभी जाएगी भाई यहाँ। स्टीयरिंग रॉड भी नहीं डली है। भाईजान के मान ले। ये पुरानी रॉड है, ये सीधी नहीं करती, इसमें प्ले आ जाए इस तरीके से। और ये नहीं है, ये बिल्कुल हार्ड है। इसी का इशू था, बहुत ज़्यादा रेटिंग साउंड करती थी और इनमें प्ले आने करके जो टायर थे वो भी खा रहे थे। ये देखो कैसे किनारी खा चुका टायर की। काफ़ी बड़े अलाइनमेंट वाली, बट ये चीज़ नहीं जाती थी। प्रॉब्लम यही ये बड़े दो कंपनी लो आराम रेडी है। साइड वाले बुश बिल्कुल ठीक थे, जो मेन नीचे वाला ये गोली बोलते हैं। तो ये बटरफ्लाई रेडी होगी। लोअर आर्म, लोअर चेस्ट जो है स्टीयरिंग वाली वो रेडी है। इसमें डोनी अभी चेसी लग चुकी है। देखिए अभी आपको ये चेसी लग चुकी है, बस रेडी है काम, लेकिन ना बाकी एंडिंग मैं अब बाद में करता हूँ गाड़ी में बैठ के, सारी परफॉर्मेंस चेक करके कैसा फिटमेंट हुई है, काम बढ़िया हुआ कैसा हुआ मैं बताता हूँ। रात को मैंने गाड़ी टेस्ट ड्राइव की पूरी कंक्लूजन यही निकाला है कि आप कभी भी किसी गाड़ी का आपका स्टीयरिंग ख़राब हो जाए ना, रैक और पिनियन में इशू आ जाए, तो कभी भी नए की तरफ मत जाओ। कुछ नहीं है, नॉर्मल एक छोटा सा बुश होता है जो ख़राब हो जाता है, तो बस वही चेंज होना होता है। और उसके चक्कर में इतना पैसा लगाकर नया स्टीयरिंग डलवा लेते हैं। सारा का सारा ओरिजिनल स्पेयर पार्ट मार्केट में मिल जाता है उन चीज़ों का, सिर्फ बुश एक डलता है और सारी असेंबली जो मेन असेंबली होती है उसके अंदर एक नया बुश डलता है और सारी फिटिंग हो जाती है। बहुत पैसा बच जाता है। अब मेरा ओवरऑल कॉस्ट जो आई, जो अगर मैं नए स्टीयरिंग की बात करूं तो वो था 6600 का मारुति के शोरूम से, और यही अगर मतलब मार्केट में पता किया तो वहाँ पे भी यही कॉस्ट थी 6500 के आसपास। तो लेकिन जब मैंने अभी इसको करवाया तो मेरे को रिजल्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा। मतलब टोटल ऐसे लग रहा है कि ब्रांड न्यू स्टीयरिंग हो गया। किसी तरह की कोई रेटलिंग साउंड नहीं है, कुछ भी नहीं है, मतलब बिल्कुल फ्रेश हो गया बिल्कुल सिस्टम उसका स्टीयरिंग का। तो और उसकी मेरे को कॉस्ट आई सिर्फ 4000 रुपये। तो प्लीज़ इन चीज़ों पे गौर किया करो, पैसे मत ज़्यादा बर्बाद करो गाड़ियों के ऊपर। बस आप मैकेनिक अच्छा रखो, ये नहीं कि भी अंधाविश्वास मत किया करो। बस साथ में खड़े रहो, काम करवाओ, अपनी आंखों के सामने करवाओ। वीडियो को प्लीज़ पूरी देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो कोई सी क्वेरी है तो। बाकी गुड बाय।